Reset the machine. Yeah, reset the machine. P1 ये तो स्पीड का है P1 का 00 7 ये तो कब बताया था 7141 तो था ये ओके एस दबा दिया 7-9 पे ही आएगा ये 5-4 पे 9-4 पे 5-4 पे 943 3 पर दबा दिया ओके Reset. और रिसेट समझ में आया भाई 9-4 पे